हेलो गाइस, ये देखो, ये हमने कश्मीरी कबूतर पकड़ा था 10 लाख रुपए वाला। तो इसको हम छोड़ रहे हैं, देख लो, कश्मीरी कबूतर है ये देखो हमने छोड़ दिया और इससे उड़ा भी नहीं जा रहा। इतना उड़ का है, बॉर्डर पार बैठा है, देख लो। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक